जो है ना ये शुरू होगी। बादल नीचे है बहुत। 10 तारीख है, 10 तारीख 8वां महीना, तो 22 तारीख पूरा होगा। बारिश का झटका हुआ है और ये पानी खड़ा हो गया है और लोग बड़े परेशान हो रहे हैं। तो पानी निकालने के लिए कोई ऐसा जगह नहीं है जहाँ ये पानी निकले। ये पानी 2-4 दिन खड़ा रहेगा और लोगों को परेशानी होती रहेगी। औरंगी से जाने वाला रास्ता है इस्लामाबाद की तरफ। पेट्रोल पंप ट्रैफिक बहुत जाम है। अभी तो इतनी बारिश हुई नहीं। मोटरसाइकिल वाले भी बंद हो गए, गाड़ी रोके जाते हैं। क्या गिरी? जूती जूती देखो यार, पानी में ये साइड पे ही आई होगी। भाई जो साइड पे लोग वो